परिवार में 5 बहनें रहती थी। एक का नाम था फीकी, एक का नाम था मरी, एक का नाम था फटी, एक का नाम था भूत, एक का नाम था टूटी। एक दिन रिश्तेदार घर पर आते हैं लड़की देखने के लिए। तो फिर माँ कहती है, पूछती है कुर्सी पे बैठेंगे चटाई। रिश्तेदार कहते हैं कुर्सी पर, तो वो कहते हैं टूटी कुर्सी ले आओ। तो वो कहते हैं कि नहीं हम तो चटाई पर ही बैठ जाएंगे। तो बोलती हैं फटी चटाई लेकर आओ। तो बोलते हैं नहीं फटी चटाई, नहीं हम तो ऐसे ही जम। कहते हैं चाय पियेंगे, दूधदार कहते हैं चाय। फीकी जाओ चाय लेकर आओ। रिश्तेदार कहते हैं नहीं हम तो दूध ही मरी हुई भैंस का दूध लाओ, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमको तो बस लड़की दिखा दो। माँ कहती है जाओ बच्चों भूतनी को लेकर आओ। मेहमान बेहोश।